अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर आमना इकबाल। क्या आप जानते हैं एक तरफ से खाना खाने की आदत यानी सिर्फ राइट साइड को यूज़ करना च्यू करने के लिए या सिर्फ लेफ्ट साइड को अगर आप यूज़ करें च्यू करने के लिए, आपके मुँह की सूरत-ए-हाल ऐसे बन सकती है। ये पिक्चर है एक ऐसे पेशेंट की जिन्होंने 2 साल से या शायद उससे भी ज़्यादा जो कि उनको याद नहीं था, इस तरफ से खाना खाना छोड़ दिया हुआ था। रीज़न क्या थी कि उनके दाँत में कीड़ा लगा हुआ है जिसकी दर्द अवॉइड करने के लिए वो सिर्फ और सिर्फ दूसरी साइड से खाना खा रहे हैं। अब रीज़न चाहे जो भी हो, बेशक दाँत में कीड़ा लगने की रीज़न है या उस तरफ आपके दाँत मौजूद नहीं है जिसकी वज़ह से आपसे वहाँ पे खाना नहीं खाया जाता या आपको वैसे ही आदत नहीं है इस तरफ से खाना खाने की, तो मेक श्योर आपके जो भी इश्यूज़ हैं आप उनको रिज़ॉल्व करें और बैलेंस तरीके से राइट साइड और लेफ्ट साइड दोनों को यूटिलाइज़ करके अपना खाना खाने की आदत डालें।